देख। ओ तेरी ककली वाला बलून भैया ने कहा से मिला तुझे? मेरे पास तो बहुत सारे हैं पर फूले हुए नहीं है। कोई नहीं, ये मुझे दे, मैं फुला लूंगा। यार ये बलून तो फूल ही नहीं लाए। अरे नुनू बेटा क्या हुआ? मम्मी यार ये बलून फूल ही नहीं लाए। इधर ला, मैं फुला के दिखाती हूँ। अरे ये बलून तो सच में नहीं फूला। तुम लोग एक छोटा सा बलून नहीं फुला पा रहे हो। अरे मम्मी पापा क्या हुआ? भैया ये ककली वाला बलून फूल ही नहीं ला। अबे इसे तो इससे फुलाते हैं, इधर ला। अब देख बम का कमाल, ये ले। ओ तेली भैया ये ताले बलून फुला